कर ले भाई, स्किप कर ले, क्योंकि इस वीडियो में तुम्हें लड़कियों की डांस तो नहीं दिखेगा, लेकिन 2 बात बताऊंगा, अगर सुनना चाहते हो तो जरूर सुन के जाना। भाई ये जो तुम लड़कियों की वीडियोस देखते हो, उसे फॉलो करते हो, उसे सब्सक्राइब करते हो, भाई कभी तुमने सोचा कि तुम एक लड़के हो और तुम्हारे जैसे हम भी एक लड़के ही हैं। हम मेहनत करते हैं और तुम लोग उसी वीडियो को स्किप करते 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 भाई बहुत सारे स्किप कर देते हो। लेकिन कभी भी सोचा है 1 लाइक 1 सब्सक्राइब हमारे जैसे भाइयों को भी किया जाए? नहीं सोचा होगा, क्योंकि तुम लोगों को तो सिर्फ लड़कियों को ही सपोर्ट करना है। अगर इतनी सारी बातों से मैं तुम्हें कन्विंस कर पाया तो 1 लाइक जरूर करके जाना।